हेलो गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो ऑफ द airgunstore.com। आज मैं आपको एक मिनट की शॉर्ट वीडियो के अंदर दिखाऊंगा अपनी पूरी कलेक्शन एयर पिस्टल एयर रिवॉल्वर्स की। तो आप देखिए, ये सारे 177 कैलिबर की एयर पिस्टल्स हैं। ये यहाँ से एयर रिवॉल्वर है, डायन वेसन का रिवॉल्वर है, अनदर डायन वेसन 4 इंचेस, स्मिथ एंड वेसन, डायन वेसन, ग्लॉक जनरेशन 3, कोल्ट M45 CQBP, ASG 1911 US कॉम्बैट, ब्रेटा M9A3, लेजेंड S25, ब्रेटा M92A1, ब्रेटा 84FS with wooden grips, ब्रेटा 84FS with fiber grip, ब्लैंका का एयर पिस्टल है, मेड इन इंडिया। ये ASG का CZ75 शैडो SP01। दिस इज ग्लॉक 17 जनरेशन 4। दिस इज प्रेसी होल स्पोर्ट्स NP60, हीमैन मार्क 3, हीमैन मार्क 2, हीमैन मार्क 1, हीमैन आयरस। तो आपने देखा ये सारे एयर पिस्टल्स हमारे पास अवेलेबल है। कहाँ से अगर आपने लेने थे आप यहाँ से इसको ले सकते थे, airgunstore.com।